हेलो दोस्तों, आज हम डिजिटल मल्टीमीटर का अनबॉक्सिंग करेंगे, जो कि इसका प्राइस 150 रुपया है। जिसमें हम डीसी वोल्ट, एसी वोल्ट, डीसी अल्टरनेट, HFE, ओम एंड माइनस प्लस देख सकते हैं इसमें आसानी से। अभी ऑफ है, इसे हम अनबॉक्सिंग करेंगे। इस तरफ प्रोप दिया गया है, तो चलिए देर ना लगाते हुए चलो खोलते हैं। इसमें आप देख सकते हैं वार्निंग भी दिया हुआ है। अभी हम इसे दूसरी तरफ रख देते हैं, इसको खोलते हैं। तो ये देखिए हम लोगों का मल्टीमीटर, जो कि पीछे तरफ इसका 2 स्क्रू दिया गया है। इसे खराब होने पर खोलेंगे और इसको बना सकते हैं। 50 mAh का है और 250 वोल्ट। इसमें वार्निंग दिया गया है, जो अभी हम नहीं खोलेंगे। इसमें 9 वोल्ट का 1 बैटरी, 9 वोल्ट का 1 बैटरी दिया गया है। इसको छोड़ते हैं। ये है प्रोप, जो इसमें लगाया जाता है। यहाँ पर देखेंगे बाद में, तो देखते हैं कितना बड़ा है ये प्रोप। तो ये देखिए, बस इतना बड़ा ही होता है, इसमें ज़्यादा बड़ा की जरूरत नहीं। ये देखिए, ये है पॉजिटिव जो कि प्लस, और ये है नेगेटिव जो माइनस है। तो यही था आज का हमारा अनबॉक्सिंग डिजिटल मल्टीमीटर का। तो आज के लिए इतना ही। तो इसके लिए आप लोग को हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए, और ही ऐसे अनबॉक्सिंग वीडियो देखने के लिए अगले वीडियो में मिलते हैं। चलिए, जिसमें हम मल्टीमीटर चलाना सिखाएंगे, और भी सामान खरीदे हैं जो 9 वोल्ट का बैटरी है, उसे भी अनबॉक्स करेंगे। वो चला के देखेंगे कि उसमें कितना वोल्ट चार्ज है या नहीं। तो चलिए दूसरे वीडियो में नेक्स्ट। बंद कर देना। म्यूजिक